दोस्तों ये माइक्रोवेव चलते ही अंदर से तेज़ आवाज़ करने लगता है और ऐसी आवाज़ माइक्रोवेव के लिए बिल्कुल नॉर्मल नहीं होती है। तो आप लोगों को ये चीज़ बिल्कुल ध्यान रखना है। माइक्रोवेव में हाई वोल्टेज करंट होता है, इसलिए रिपेयर का प्रोसेस डिटेल में नहीं दिखाया जा रहा है। अब हमने माइक्रोवेव को ओपन कर लिया है, सिर्फ आपको प्रॉब्लम वाली पार्ट ही दिखाई जाएगी जो ख़राब हुआ है। इसमें यह फ़ैन मोटर ख़राब हो चुका था, जिसकी वजह से बहुत तेज़ तेज़ से आवाज़ आ रही थी। हमने इस पार्ट को जो है रिप्लेस कर दिया है। अब आप लोगों को मैं ऑन करके फिर दिखाता हूँ कैसा चल रहा है। रिप्लेस करने के बाद आप देख सकते हैं माइक्रोवेव एकदम स्मूथ चल रहा है। अगर आपके भी माइक्रोवेव में ऐसी आवाज़ आ रही हो तो खुद ट्राई ना करें, ट्रेन टेक्नीशियन से ही रिपेयर करवाएं। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें और सेफ रिपेयर अवेयरनेस के लिए फॉलो करें।